दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान भंडार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे खराटे का आयुर्वेद उपाय। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल में जो बेल आइकन है उस पर प्लीज क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सोते समय खराटे लेने की समस्या इतनी सामान्य हो गई है कि अब इसे बीमारी समझना ही छोड़ दिया गया है। खराटे लेने वाले को भले ही कुछ न पता चलता हो, लेकिन उसके साथ सोने वाले की तो नींद खराब होती ही है। आपको शायद पता न हो, लेकिन सोते वक्त खराटे लेना एक तरह की असामान्यता है। अगर यह समस्या बहुत बढ़ गई है तो खराटे लेने वाले को तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। खराटे लेने का सीधा संबंध दिल से जुड़ी कई बीमारियों से है। हालांकि अगर ये समस्या अपनी प्रारंभिक रूप में है तो इन घरेलू उपायों की मदद से इसे दूर किया जा सकता है। एक, पुदीने का तेल। पुदीने में कई ऐसे तत्व मौजूद होते हैं जो गले और नसा छिद्रों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पेपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर उससे गरारे कर लें। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें, फर्क आपके सामने होगा। 2, हल्दी का इस्तेमाल। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होते हैं। इसके इस्तेमाल से नासाद्वार साफ हो जाता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। रोज रात को सोने से पहले दूध में हल्दी पकाकर हल्दी वाला दूध पीने से फायदा होगा। 3, लहसुन का प्रयोग। साइनस की समस्या में लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद होता है। लहसुन में हीलिंग क्वालिटी होती है। ये ब्लॉकेज साफ करने के साथ ही श्वसन तंत्र को भी बेहतर बनाती है। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद है। 4, ऑलिव ऑयल भी है फायदेमंद। ऑलिव ऑयल एक बहुत कारगर घरेलू उपाय है। इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं। ये श्वसन तंत्र की प्रक्रिया को सुचारू बनाए रखने में बहुत फायदेमंद होता है। 5, इलायची भी है कारगर। इलायची श्वसन तंत्र को खोलने का काम करती है। इससे सांस लेने की प्रक्रिया सुगम होती है। सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पीने से समस्या में राहत मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे वीडियो ला